नमस्कार दोस्तों, मैं थानाराम नायक फिर से आपका एक बार और हमारे अपने चैनल स्टडी विद फौजी फैमिली में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमारी जो इंडियन पॉलिटी की जो वीडियो सीरीज चल रही है उसका पार्ट 6 में आपके लिए लेकर आया हूं। तो आज के हमारे इस पार्ट 6 के वीडियो का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक का अधिकार डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया है। उनके लिए ऑप्शन है दोस्तों, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, या संपत्ति का अधिकार, या समानता का अधिकार, या संवैधानिक उपचार का अधिकार। दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। पहला ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका, सेकंड ऑप्शन है वाइमर गणराज्य जर्मनी, और थर्ड ऑप्शन है आयरलैंड गणराज्य, और लास्ट ऑप्शन में है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा सी, यानी आयरलैंड गणराज्य। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को लागू कराने के लिए कोई भी नागरिक। तो दोस्तों, इस प्रश्न का जवाब आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। उसमें पहला ऑप्शन है सर्वोच्च न्यायालय के पास जा सकता है, या उच्च न्यायालय के पास जा सकता है, या सी ऑप्शन में दे रखा है ए और बी दोनों के पास जा सकता है, यानी सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के पास जा सकता है, या किसी भी अदालत के पास नहीं जा सकता। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा, यानी वो किसी भी अदालत के पास नहीं जा सकता। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस केस में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के प्रावधानों को असंवैधानिक घोषित किया, जो नीति निर्देशक सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों पर प्राथमिकता प्रदान करते हैं। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। पहला ऑप्शन है केशवानंद भारती केस, सेकंड ऑप्शन है गोलकनाथ केस, या सुजान सिंह केस, या मिनर्वा मिल्स केस। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा डी, यानी मिनर्वा मिल्स केस। आगे देखते हैं, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों में से भिन्न है। तो उनके लिए ऑप्शन है दोस्तों, पहला ऑप्शन है पूर्वोक्त केंद्र सरकार के लिए है और उपरोक्त राज्यों के लिए, या पूर्वोक्त संविधान का अर्थ नहीं है जबकि उपरोक्त है, या राज्य के नीति निर्देशक तत्व परिवर्तनीय नहीं है जबकि मूल अधिकार परिवर्तनीय है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा, यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व परिवर्तनीय नहीं है जबकि मूल अधिकार परिवर्तनीय है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है। ऑप्शन है, तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। फर्स्ट ऑप्शन है अनुच्छेद 33 व 46, और सेकंड ऑप्शन है अनुच्छेद 34 व 48, और थर्ड ऑप्शन है अनुच्छेद 36 व 51, और डी ऑप्शन में है अनुच्छेद 34 व 52। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद 36 व 51। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान की सर्वोच्चता स्थापित करना चाहते हैं, या न्यायपालिका को सुदृढ़ करना चाहते हैं, या तानाशाही व्यवस्था पर अंकुश लगाना चाहते हैं, या संविधान को सामाजिक परिवर्तन का उपकरण बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा, यानी वो संविधान को सामाजिक परिवर्तनों का उपकरण बनाना चाहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निर्देशक तत्व क्या है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुनकर बताना होगा। फर्स्ट ऑप्शन है वाद योग्य, या वाद योग्य नहीं है, अपरिवर्तनीय, या कठोर, या लचीला। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा बी, यानी वाद योग्य नहीं है, अपरिवर्तनीय। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श किस में प्रतिष्ठापित है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा।
पहला ऑप्शन है उद्देश्य का, और दूसरा ऑप्शन है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और तीसरा ऑप्शन है मूल अधिकार, और लास्ट ऑप्शन है 7वीं अनुसूची। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी मूल अधिकार। अगला प्रश्न देखते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत राज्य को आदेश दिया गया था कि वह एक उन सभी बच्चों के लिए अनिवार्य प्राथमिकता शिक्षा का प्रबंध करे जिनकी आयु 14 वर्ष है, या 15 वर्ष है, या 16 वर्ष वालों के लिए, या 18 वर्ष वालों के लिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी 14 वर्ष। अगला प्रश्न देखते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में वर्णित समान नागरिक संहिता गारंटी देता है। तो दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्व है जो वर्णित समान नागरिक को किस प्रकार की गारंटी देता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। प्रथम ऑप्शन है आर्थिक स्वतंत्रता की, या राष्ट्रीय स्वतंत्रता की, या राष्ट्रीय अखंडता की, या समाज के निधन वर्गों के समर्थन की। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी राष्ट्रीय अखंडता की। अगला प्रश्न देखते हैं। नीति निर्देशक तत्वों की प्रकृति है। पहला ऑप्शन है कुछ विशेष मुद्दों पर ध्यान देने के लिए सरकार से अनुरोध, या कुछ कानूनों के निर्माण के लिए सरकार को न्यायपालिका के आदेश, या कुछ कार्यों को करने के लिए सरकार को निर्देश, या कुछ कार्यों को करने से रोकने के लिए सरकार को आदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर भी होगा सी ऑप्शन, यानी कुछ कार्यों को करने के लिए सरकार को निर्देश। आगे देखते हैं। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा के संवर्धन का उल्लेख कहां किया गया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है संविधान की प्रस्तावना में, और सेकंड ऑप्शन है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में, और थर्ड ऑप्शन है मूल कर्तव्यों में, और लास्ट ऑप्शन है 9वीं अनुसूची में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। मूल अधिकार, या मूल कर्तव्य, या राज्य के नीति निर्देशक तत्व, या मूल अधिकार तथा मूल कर्तव्य। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अगला प्रश्न देखते हैं। नीति निर्देशक तत्वों का समुचित क्रियान्वयन निर्भर करता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है संसद की इच्छा पर, या न्यायालय की इच्छा पर, या कार्यपालिका की इच्छा पर, या सरकार की इच्छा शक्ति और पर्याप्त साधनों धन की उपलब्धता पर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सरकार की इच्छा शक्ति और पर्याप्त साधनों धन की उपलब्धता पर। अगला प्रश्न देखते हैं। राज्य के नीति निर्देशक और मौलिक अधिकारों के मध्य सर्वप्रथम प्रश्न उठा था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है कामेश्वर सिंह बनाम बिहार राज्य में, या बेलाबार बनाम पश्चिम बंगाल राज्य में, या चंपाकम दौराई बनाम मद्रास राज्य में, या सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी, यानी चंपाकम दौराई बनाम मद्रास राज्य में। अगला प्रश्न देखते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को सामाजिक क्रांति का दस्तावेज भी कहा जाता है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद इसकी ओर इंगित करता है। तो दोस्तों संविधान का अनुच्छेद किस अनुच्छेद की ओर इंगित करता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, यानी अनुच्छेद 38, या अनुच्छेद 49, या अनुच्छेद 50, या अनुच्छेद 51। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी अनुच्छेद 38, आर्टिकल 38। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्निहित अनुदेश पत्र वर्ष 1950 में भारत के संविधान में किस रूप में सन्निविष्ट किया गया है। उनके लिए ऑप्शन है मूल अधिकार, या राज्य के नीति निर्देशक तत्व, या राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, या भारत सरकार का कार्य संचालन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा
राज्य के नीति निर्देशक तत्व। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया? उनके लिए ऑप्शन है। तो दोस्तों इन 4 ऑप्शन में से आपको इन प्रश्न का जवाब देना होगा। तो उनके लिए ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है 42वें संशोधन ने, या 46वें संशोधन ने, या 44वें संशोधन ने, या 45वें संशोधन ने। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी 42वें संशोधन ने। अगला प्रश्न देखते हैं, 42वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा किस अनुच्छेद को नीति निर्देशक तत्वों के साथ जोड़ा गया? उनके लिए ऑप्शन है, पहला अनुच्छेद 39, या अनुच्छेद 39A, या अनुच्छेद 44, या अनुच्छेद 45। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन यानी आर्टिकल 39A। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य की नीति के निर्देशक तत्वों का सही वर्णन नहीं करता है? तो उनके लिए ऑप्शन है, निर्देशक तत्व न्यायालयों द्वारा परिवर्तनीय नहीं है, या निर्देशक तत्व राजनीतिक स्वीकृति रखते हैं, या निर्देशक तत्व राज्य विधान के लिए उद्देश्यों की घोषणाएं करता है, और लास्ट ऑप्शन है, नीति निर्देशक तत्व सभी भारतीयों के लिए मुख्य स्वास्थ्य देखरेख एवं समान आय का वचन देते। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन यानी नीति निर्देशक तत्व राजनीतिक स्वीकृति रखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत के संविधान में विद्यमान मूल अधिकारों के साथ मूल कर्तव्यों को भी जोड़ा गया था? तो उनके लिए ऑप्शन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है वर्ष 1965, और सेकंड ऑप्शन है वर्ष 1976, और थर्ड ऑप्शन है वर्ष 1979, और लास्ट ऑप्शन है वर्ष 1982। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी बी ऑप्शन वर्ष 1976। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक वर्ष में सूचना का अधिकार अधिनियम प्रभावी हुआ? दोस्तों उनके लिए ऑप्शन है। तो आपको इस प्रश्न का जवाब इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है वर्ष 2003, और सेकंड ऑप्शन है वर्ष 2004, और थर्ड ऑप्शन है वर्ष 2005, और लास्ट ऑप्शन है वर्ष 2006। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी वर्ष 2005। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे, यह बंद किस में किया गया है? संविधान की उद्देशिका, या राज्य की नीति के निर्देशक तत्व, या मूल अधिकार, या मूल कर्तव्य? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा मूल कर्तव्य। अगला प्रश्न देखते हैं, सरदार स्वर्ण समिति ने कुल कितने मूल कर्तव्यों को संविधान में शामिल करने की सिफारिश की थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है 10, और 12, या 11, या 8। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी 8, यानी सरदार स्वर्ण समिति ने कुल 8 मूल कर्तव्यों को संविधान में शामिल करने की सिफारिश की थी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की सूची निम्नलिखित में से किस भाग के रूप में जोड़ी गई थी? 4 क, या 5 क, या 2 ख, या 3 ग? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 4 क। आगे देखते हैं, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 51A, या अनुच्छेद 50A, या अनुच्छेद 49A, या अनुच्छेद 52A। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद 51A। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्तमान में संविधान में कुल कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है 8 या 10 या 11 या 12। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन यानी 11। यानी वर्तमान में संविधान के कुल 11 सदस्यों 11 मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शंस में से देख के चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है ग्राम पंचायत और सेकंड ऑप्शन है राष्ट्रीय ध्वज और थर्ड ऑप्शन है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति या वन्य प्राणी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वन्य प्राणी। अगला प्रश्न देखते हैं, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है। तो दोस्तों मौलिक कर्तव्यों को इन 4 ऑप्शन में से किस एक ऑप्शन जो सही होगा उनके अंदर उसे निर्धारित किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, 40वें संविधान संशोधन द्वारा या 43वें संविधान संशोधन द्वारा या 42वें संविधान संशोधन द्वारा या 39वें संविधान संशोधन द्वारा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन यानी 42वें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है। आगे देखते हैं, मौलिक कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित किए जाने का प्रयोजन है। ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है मौलिक अधिकारों को दुरुपयोग पर रोक या मौलिक अधिकारों को और अधिक सफलता बनाना या विनाशक एवं असंवैधानिक गतिविधियों को नियंत्रित करना या कार्यपालिका के बढ़ती शक्ति को नियंत्रण करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी विनाशक, सी ऑप्शन यानी विनाशक एवं असंवैधानिक गतिविधियों को नियंत्रित करना। अगला प्रश्न है, संविधान में उल्लेखित मौलिक कर्तव्य किसके लिए है? ऑप्शन है सभी व्यक्तियों के लिए या सभी नागरिकों के लिए या केवल गैर नागरिकों के लिए या केवल केंद्रीय व राज्य कर्मचारियों के लिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी बी ऑप्शन सभी नागरिकों के लिए। यानी संविधान में उल्लेख मौलिक कर्तव्यों का सभी नागरिकों के लिए किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, मौलिक कर्तव्यों को अवहेलना करने वालों को। तो दोस्तों इस प्रश्न का जवाब आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है दंड देने की व्यवस्था है या दंड देने की व्यवस्था नहीं है या कुछ विशेष मामलों में दंड देने की व्यवस्था है या अधिनियम बनाकर दंड देने की व्यवस्था है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी दंड देने की व्यवस्था नहीं है। तो इसमें बी ऑप्शन है जो सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के प्रत्येक नागरिक के कर्तव्य होगा। यानी भारत में जो नागरिक है उन सबका प्रत्येक कर्तव्य क्या होगा? प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। उपरोक्त कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संदर्भित है? उनके लिए ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 21 और सेकंड ऑप्शन है अनुच्छेद 48A और थर्ड ऑप्शन है अनुच्छेद 51A और लास्ट ऑप्शन है अनुच्छेद 56। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी यानी अनुच्छेद 51A, आर्टिकल 51A। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है न्यायपालिका से कार्यपालिका का पृथक्करण या हमारी मिली जुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षण करना या बच्चों के लिए मुफ्त व अनिवार्य शिक्षा या छुआछूत की परंपरा को समाप्त करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन यानी सब हमारी मिली जुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षण करना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, संविधान का पालन करना या देश की एकता और अखंडता की रक्षा करना या धर्म निरपेक्षता का पालन करना या सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन यानी धर्म निरपेक्षता का पालन करना।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? पहला ऑप्शन है आम भाईचारे की भावना को बढ़ावा देना, या राष्ट्रीय उद्यमों का संरक्षण करना, या वैज्ञानिक संस्कार का विकास करना, या भारत की समृद्ध विरासत का संरक्षण करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी राष्ट्रीय उद्यमों का संरक्षण करना। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान में नागरिकों को मूल कर्तव्य के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना, या हिंसा का परित्याग करना, या कर अदायगी, या भारत की सार्वभौमिकता, एकता और अखंडता को बनाए रखना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कर अदायगी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा सही नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा कि इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो सही नहीं है। पहला ऑप्शन है मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, या मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का भाग नहीं है, या भारतीय संविधान के भाग 4 क में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं, या अनुच्छेद 51 ए प्रत्येक भारतीय नागरिक के 11 कर्तव्यों की व्याख्या करता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए, यानी मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है। अगला प्रश्न देखते हैं, मूल कर्तव्य है क्या है दोस्तों? मूल कर्तव्य नैतिक कर्तव्य है, या नागरिक कर्तव्य है, या ए व बी दोनों, यानी नैतिक और नागरिक कर्तव्य दोनों है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी ए और बी दोनों सही है, यानी मूल कर्तव्य नैतिक कर्तव्य और नागरिक कर्तव्य दोनों ही है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस एक की संस्तुति के आधार पर मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधानों को भारत के संविधान में जोड़ा गया था? ऑप्शन है बलवंत राय मेहता समिति ने, या अशोक मेहता समिति, या स्वर्ण सिंह समिति, या सरकारियस आयोग। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा स्वर्ण सिंह समिति, यानी सी ऑप्शन है जो हमारा राइट होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, यानी राष्ट्रगान का सम्मान करना, या राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना, या राष्ट्रीय महत्व के स्थानों को स्मारकों की रक्षा करना, या प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा, यानी प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना ये एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। बाकी ये जो 3 है ये मौलिक कर्तव्य के अंदर आते हैं, यानी राष्ट्रगान का सम्मान करना, और राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना, और राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना, ये 3 मौलिक कर्तव्य के अंदर माने जाते हैं। और प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना ये मौलिक कर्तव्य के अंदर नहीं माना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के नागरिक का मूल कर्तव्य नहीं है? इसमें पहला ऑप्शन है वैज्ञानिक मनोदशा, मानवतावाद तथा जांच में सुधार का भाव विकसित करना, या जन संपत्ति की रक्षा तथा हिंसा का संत्याग करना, या भारत की प्रभुसत्ता, एकता एवं अखंडता को बनाए रखना तथा उसकी रक्षा करना, या परिवार नियोजन अपनाना एवं जनसंख्या नियंत्रण करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी परिवार नियोजन अपनाना एवं जनसंख्या नियंत्रण करना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, संविधान में 11वां मौलिक कर्तव्य शामिल करने के लिए 86वां संविधान संशोधन किस वर्ष से पारित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा, जिसमें पहला ऑप्शन है वर्ष 2001, और सेकंड ऑप्शन है वर्ष 2002, और थर्ड ऑप्शन है 2000, वर्ष 2003, और लास्ट ऑप्शन है वर्ष 2004। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी 2002। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? ऑप्शन है
लोक चुनाव में मतदान करना, या वैज्ञानिक प्रवृत्ति विकसित करना, या सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, या संविधान के प्रति निष्ठावान रखना और उसके आदर्शों का सम्मान करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा लोक चुनाव में मतदान करना। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तिथि में 5 वर्ष की अवधि तक अपने पद पर बना रहता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। अनुच्छेद 54 या अनुच्छेद 56 या अनुच्छेद 57 या आर्टिकल 58। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यानी बी ऑप्शन आर्टिकल 56। अगला प्रश्न देखते हैं, लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा को पुनर्विचार के लिए लौटाता है और लोकसभा उसे पूर्ववत पास करके राष्ट्रपति के पास भेज देती है तो राष्ट्रपति विधेयक को, तो उनके लिए ऑप्शन है दोस्तों, पुनः लौटा सकता है या पुनः स्पष्टीकरण मांग सकता है या अनुमति देगा या उच्चतम न्यायालय की अनुमति देगा, यानी या उच्चतम न्यायालय की अनुमति लेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन यानी अनुमति देगा। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? आर्टिकल 74 या आर्टिकल 85 या आर्टिकल 86 या आर्टिकल 101। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो गया यानी ए ऑप्शन आर्टिकल 74, यानी संविधान के आर्टिकल 74 आर्टिकल के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है। अगला प्रश्न देखते हैं, युद्ध अथवा भारत के आक्रमण होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन अंतिम रूप से आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर सकता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। पहला ऑप्शन है संसद, मंत्रिमंडल और प्रधानमंत्री, और लास्ट ऑप्शन है राष्ट्रपति। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन यानी राष्ट्रपति। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो इसका राइट आंसर भी आपको इन दिए गए 4 ऑप्शन में से चुन के बताना होगा। राष्ट्रपति या लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। तो दोस्तों इसका भी राइट आंसर होगा राष्ट्रपति। तो दोस्तों आज का हमारे ये इंडियन पॉलिटी के पार्ट 6 का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।